वाह, क्या गिरा है भाई। ओह, नारियल, पेड़ से नारियल गिरा है। अब वो इसको काट रही है। देखना क्या करती है नारियल का ये लड़की। वाह, इसमें क्या डाल रही है, चावल। अच्छा अच्छा, चावल का भात बनाएगी। ओहो, देखिए देखिए भाई, किस तरह से ये लड़की जो है नारियल में चावल का भात बना रही है, वो भी नारियल की खपा में। तो वो बन के तैयार भी हो गया। तो भात बना है कि खीर बना है भाई। हेलो हेलो, ज़रा मुझे भी खिलाओ यार। ओहो, फूक फूक के खुद अपने ही खा रही है। अच्छा बना है।